ठंड बहुत बढ़ गई है, इसलिए स्ट्रीट डॉग्स की घर को ठीक कर रहा हूँ, क्योंकि ठंड में इन्हें इसी में तो रहना होता है। सेगा भी मेरा हेल्प कर रहा है। इसमें टैनी, लाली और सेगा तीनों रहते हैं, और लाली के बच्चे को भी रात में मैं यहीं पर ले आता हूँ। सेगा फिर मुझे थैंक्स बोलता है। उसके बाद भी मैं लाली को खाना खिला देता हूँ, तो सेगा भी मुझसे खाना मांगने लगता है। उसके बाद फिर मैं सेगा को भी खाने के लिए रोटी दे देता हूँ। उसके बाद लाली आती है और मुझसे पूछ कर सेगा से छीन कर एक रोटी लेकर भाग जाती है। थैंक यू।